नमस्कार भाइयों। देखिए, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि जो जूनियर असिस्टेंट 2019 की टाइपिंग टेस्ट चल रही है उसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं। तो देखिए दोस्तों, बहुत ऐसे दोस्त हैं जो मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी लेकर पहुंच जा रहे हैं कि मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी भी लगेगी। लेकिन देखिए दोस्तों, अगर आप एडमिट कार्ड डाउनलोड किए होंगे और प्रिंट आउट निकलवाए होंगे तो उस पर स्पष्ट नोटिफिकेशन मतलब जो भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है क्या क्या लेके जाना है। फिर भी मैं क्लियर कर देता हूँ। वहाँ पे आपको केवल एडमिट कार्ड लेके जाना है, इंस्ट्रक्शन के साथ आप ले सकते हैं। और उसके साथ साथ आपको एक आईडी, पैन कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी हो गई या आपकी मार्कशीट हो गई, ओरिजिनल आईडी लेके जानी है और उसका 2 कॉपी यानी फ़ोटोकॉपी भी करा लेना है। मतलब उसको हिंदी में छाया प्रति बोलते हैं। उसकी फ़ोटोकॉपी करा के आपको लेके जाना है। उसके साथ साथ आपको 2 फ़ोटो लेना है। फ़ोटो आपका लगेगा नहीं कहीं, लेकिन कहीं शायद आपसे मांगा जा सकता है। 2 फ़ोटो लेकर आपको जाना है फिर से। और एक ब्लैक पेन आपको लेके जाना है। मतलब वहाँ पे कोई आवश्यक नहीं है, लेकिन आपको सिग्नेचर 5 से 6 जगह पे करना है। तो आप बार बार मांगेंगे, उससे बढ़िया है कि आप एक ब्लैक पेन ले लें, आधार कार्ड ले लें, पैन कार्ड ले लें या राशन कार्ड, जो आपके पास आईडी उपलब्ध हो वो आईडी लेकर उसकी एक छाया प्रति यानी फ़ोटोकॉपी करा लें और एक पेन और अपना एडमिट कार्ड लेके जाएं। बाकी कुछ नहीं, मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी कुछ नहीं लगेगी। कोई भी एक आप आईडी लेना है और किसी भी डॉक्यूमेंट का वो फ़ोटोकॉपी करा के लेके नहीं जाना है। बस आपको एडमिट कार्ड लेना है, पेन लेना है और एक आईडी और उसकी फ़ोटोकॉपी, बस इतना ही चीज़ लेके जाना है दोस्तों। और 2 फ़ोटो ले लीजिएगा और कुछ मत लीजिएगा, आपकी टाइपिंग टेस्ट हो जाएगी। और वहाँ पे जाने पे आपको मतलब एक जगह तो सभी लोगों को लाइन में खड़ा कराया जा रहा है जब एंट्री हो रही है तो। लेकिन उससे पहले, आप जाने से पहले अगर लाइन में आगे जाना चाहते हैं, पहले टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप वहाँ जाकर कोविड-19 का जो घोषणा पत्र है यानी कि डिक्लेरेशन फार्म है उसको लेकर उसे फिल करके वहीं पे आप सिग्नेचर करा लीजिएगा। और आपका भी सिग्नेचर रहेगा और जो देंगे फार्म उनका भी सिग्नेचर रहेगा। उसके बाद जैसे आप वो कोविड-19 का फार्म फिल कर लेंगे, अगर आप आएंगे जिस बैच में होंगे, B1 B2 में जिसमें भी होंगे, जैसे आपकी टाइमिंग स्टार्ट होगी, अगर आप ये फार्म भर चुके हैं तो आपकी एंट्री पहले हो जाएगी। अगर फार्म नहीं फिल किए हैं तो फिर से आपको दिक्कत होगी, क्योंकि आप जाएंगे फिर से लेने और लगभग 2 से 3 बार में एंट्री हो रही है जहाँ पे टाइपिंग टेस्ट चल रहा है। वहाँ पे लगभग एक दिन में 480 बच्चों को बुलाया जा रहा है, जिसमें से मतलब 240 बच्चे B1 में हैं और 240 बच्चे B2 बैच में। मतलब दो ही बैच में टाइपिंग टेस्ट हो रही है। और एक बार टाइपिंग टेस्ट मतलब 50 से 60 बच्चों का हो रहा है। मतलब कहें तो मतलब 4 बार एंट्री हो रही है बच्चों की। एक बैच में 4 बार बच्चों की एंट्री कराई जा रही है। और जैसे ही वहाँ पे एंट्री होगी आपको सारी डिटेल वहाँ पे बताए जाएंगे कि क्या क्या करना है। फिर से आपको एक फार्म दिया जाएगा जो डिक्लेरेशन फार्म होगा कि मैंने कीबोर्ड चेक कर लिया, माउस चेक कर लिया, सिस्टम चेक कर लिया, ये सभी सही है और वहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है। तो एक चीज़ ध्यान में रखिएगा दोस्तों, जब आप चले जाइएगा लैब में, तो लैब में जाने के बाद सभी चीज़ चेक करने के बाद ही उस डिक्लेरेशन फार्म पे कीजिएगा सिग्नेचर। क्योंकि अगर पहले आप करके सबमिट कर देते हैं तो फिर से अगर आपका सिस्टम गड़बड़ हो जाता है और आप अगर क्लेम भी करते हैं तो आपका फिर से वहाँ पे कुछ सुनवाई नहीं होगी। उस पर स्पष्ट लिखा हुआ है। तो सबसे पहले आप सिस्टम चेक कीजिएगा, उसके बाद वो एप्लीकेशन फार्म फिल करके और तब सबमिट कीजिएगा। ये गलती कभी मत कीजिएगा, पहले भर के या फिल कर दें, बिना सिस्टम चेक किए उस फार्म को सबमिट नहीं करना है। अगर ये आपको वीडियो पसंद आ जाए तो इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर अच्छा लगे और आप चाहते हैं कि दोस्तों के पास ये जानकारी पहुँचे तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर चाहते हैं कि ऐसी जानकारी आपको बार बार मिलते रहे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।